हेलो एवरीवन, अगर आपने कभी न कभी स्पोर्ट बाइक चलाई होगी या आपके पास अगर कोई स्पोर्ट बाइक है तो उसमें आपने एक प्रॉब्लम जरूर नोटिस की होगी, जो कि चेन नॉइस, जो कि गाड़ी चलाते टाइम काफी ज्यादा परेशान कर देती है। तो भाई आज उसी का मैं आपके लिए सॉल्यूशन लेकर आया हूँ। तो उसका सॉल्यूशन है ये, जो कि सबसे अच्छा है और परमानेंट भी है। ये भाई अभी रिसेंटली मैंने इसमें रोल ऑन का बीपीआर किट वाला चेन स्प्रोकेट लगाया हुआ है और काफी ज्यादा बढ़िया है भाई। इसमें चेन की आवाज बिल्कुल भी नहीं आती गाड़ी चलते टाइम। तो आप भी आपकी गाड़ी में अगर लगवाना चाहते हो तो भाई मैंने इसकी फुल डिटेल में वीडियो चैनल पर डाल रखी है, तो जाके लिंक पे क्लिक करके तुम वीडियो देख लो और तुम भी तुम्हारी गाड़ी की प्रॉब्लम को जाकर सॉल्व कर लो।